नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल ऑटोटेक में आपका स्वागत है। दोस्तों, जो अपने पास मारुति सुजुकी वैगनआर है, ये ओल्ड वाला मॉडल है, के सीरीज के पहले वाला मॉडल। तो इसमें कस्टमर का कंप्लेंट है कि गाड़ी रनिंग में गाड़ी बंद हो गई और सिक्योरिटी लाइट उसका ब्लिंक करना चालू हो गया और गाड़ी को अभी क्रैंक कर रहे हैं तो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। तो इस फॉल्ट को अपन चेक करेंगे और क्लियर करेंगे। फॉल्ट बहुत इंटरेस्टिंग है, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहे। इस वीडियो में आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो आपको एक बार मैं प्रॉब्लम दिखाता हूँ। ये ओल्ड वाला मॉडल है वैगनआर का। तो गाड़ी का मैं एक बार इग्निशन स्विच को ऑन करता हूँ। ऑन करूँगा तो इसके अंदर जो चेक लाइट तो प्रॉपर आ रही है, लेकिन इसका जो सिक्योरिटी लाइट है ये कंटिन्यूसली ब्लिंक हो रहा है। तो इस केस में गाड़ी अपनी स्टार्ट नहीं होएगी। गाड़ी रनिंग कंडीशन में ये प्रॉब्लम हो गया। हालांकि मैंने पूरा प्रॉब्लम फाइंड आउट किया है। तो एक बार मैं स्टार्ट करके दिखाता हूँ। ये क्रैंक होएगी लेकिन स्टार्ट नहीं होएगी। और ये इसका जो सिक्योरिटी लाइट है ब्लिंक कर रहा है। तो अभी क्या करेंगे, एक बार आपको मैं कोडिंग करके दिखाता हूँ। उसको अपन लाइव कोडिंग भी करेंगे एक बार और देखेंगे। साथ में आपको मैं स्कैन भी करके दिखाता हूँ कि इसके अंदर फॉल्ट क्या आ रहा है। एशियन में जाके मारुति में जाएंगे। ओल्ड मेनू, वैगनआर, इंजन कंट्रोल और ये एमटी, ये के सीरीज़ है। तो के सीरीज़ 2010 के एंडिंग में आया, लेकिन ये पहले वाला मॉडल है 2009। तो अपन एमटी में जाएंगे, रेड फॉल्ट कोड। तो यहाँ पे जो देखेंगे ना, तो इसके अंदर दो फॉल्ट कोड शो हो रहे। तो इसमें आ रहा है P0340 इंजन स्पीड मेल फंक्शन और एक करंट डीटीसी में। साथ में इसका जो सिक्योरिटी लाइट ब्लिंक हो रहा है, इसकी वजह से ये फॉल्ट आ रहा है P1623 पावर सर्किट। ये मॉड्यूल प्रोग्राम एरर आ रहा है इसके अंदर। तो इसको अपन एक बार प्रोग्राम करेंगे, लेकिन अपने को जो ये फॉल्ट आ रहा है ना, इसके ऊपर मैं फोकस करूंगा और आपको दिखाऊंगा कि ये प्रॉब्लम इसके अंदर क्यों आ रहा है। इसके वजह से ये सिक्योरिटी लाइट ब्लिंक हो रही है। तो कुछ ना कुछ कभी इंटरनल कुछ शॉर्ट रहता है सेंसर, कभी वायरिंग शॉर्ट रहती है, कभी ईसीएम शॉर्ट रहता है। तो बहुत सारे उसके अंदर कंडीशन रहती है कि उस केस में आपका सिक्योरिटी लाइट ब्लिंक करेगा। हालांकि मैंने बहुत सारे वीडियो भी बताया है उसके अंदर। तो वायरिंग भी शॉर्ट होता है तो भी सिक्योरिटी लाइट ब्लिंक होती है, सेंसर भी शॉर्ट होता है तो भी सिक्योरिटी लाइट ब्लिंक होती है। तो बहुत सारे रीज़न है और बहुत सारे वीडियो भी डाले हुए। तो अपन इस सिक्योरिटी लाइट का जो ये प्रोग्राम का एरर आ रहा है, यहाँ पे लिखा है प्रोग्राम एरर। तो साथ में अपन इस फॉल्ट में भी देखेंगे कि ये फॉल्ट इसके अंदर क्यों आ रहा है। तो एक बार इसको मैं क्लियर करता हूँ। सक्सेस, फिर फॉल्ट कोड करेंगे। तो अभी देखेंगे तो इसका जो इंजन स्पीड मेल फंक्शन है P0340, ये फॉल्ट कोड आ ही रहा है। इसको क्लियर करने के बाद में भी ये आ रहा है। सक्सेस, रेड फॉल्ट कोड और ये रिपीट आ गया। और सिक्योरिटी लाइट अभी भी ब्लिंकिंग कर रही है, कोई बात नहीं। लेकिन वो ब्लिंक क्यों होता है ना, वो समझने के लिए आपको दिखाता हूँ। तो इसको एक बार मैं ऐसे ही कोडिंग मार के दिखाता हूँ। इसको जाएंगे अपन इमोबिलाइजर में, ओल्ड रजिस्टर करेंगे इसको। पिन कोड डाल दिया, रिप्लेस ईसीएम, यस 2009, ओके डाल दिया, ओके मंथ 05, ओके सक्सेस, रजिस्ट्रेशन सक्सेस, ओके। और अभी भी देखेंगे ना, एक बार ये लाइट ब्लिंक कर रही है तो मैं इग्निशन स्विच को ऑफ करता हूँ और ऑन करूँगा तो ये रुक गई।
रुक गई। अभी मैं इसको एक बार वापस सेल्फ मार के दिखाता हूँ, तो अभी प्रॉब्लम आपको समझ में आएगा कि इसके अंदर एग्जैक्टली प्रॉब्लम क्या हो रहा है। तो गाड़ी को मैं सेल्फ मारता हूँ, गाड़ी स्टार्ट हो गई। सिक्योरिटी लाइट आ रही थी, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी। अभी प्रोग्राम किया, गाड़ी स्टार्ट हो गई। और अभी देखेंगे तो फिर भी इसका जो चेक लाइट है ये कंटिन्यूसली ऑन है। इसको गाड़ी स्टार्ट होने के बाद जाना चाहिए। ऑन हो रहा है, इट मीन्स गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम है और गाड़ी पूरा झटका मार रही है। गाड़ी पूरा इंजन है ना उसका पूरा झटका मार रहा है। मैं आपको आगे से भी दिखाता हूँ, लेकिन आपको एक बार मैं फॉल्ट कोड भी दिखाता हूँ। उसको एक बार फॉल्ट दिखाता हूँ आपको मैं। तो यहाँ पे देखेंगे तो फॉल्ट कोड वही है, इंजन स्पीड मेल फंक्शन का। और अभी थोड़े टाइम के बाद क्या हो जाएगा मालूम है, ये वापस गाड़ी बंद हो जाएगी और सिक्योरिटी लाइट इसका ब्लिंक करना स्टार्ट हो जाएगा। क्योंकि ऑलरेडी मैंने एक दो बार प्रोग्राम किया था। बाद में मुझे जो प्रॉब्लम मिला है वो आपके साथ में शेयर करूंगा और आपको झटका भी दिखाता हूँ गाड़ी का। और एक गाड़ी झटका भी मार रही थी, साथ में कस्टमर ने ऑलरेडी इसका कॉइल व्हील चेंज किया था, फिर भी ये प्रॉब्लम रिजॉल्व नहीं हुआ था। और जो कैमशाफ्ट का जो कोड आ रहा था अपना, तो ये अपना डिस्ट्रीब्यूटर ये है जो अपना अपन यहाँ पे इसका एडवांस रिटायर करते, इसका फॉल्ट बता रहे कैमशाफ्ट का। और पूरा गाड़ी वाइब्रेशन हो रही है, झटका मार रही है। आप देखेंगे बीच बीच में ऐसा कांपेगी, इंजन वाइब्रेशन होएगा। चेक लाइट ऑन है, गाड़ी स्टार्ट है अपनी, और ये फॉल्ट कोड दे रहा है। तो फाइनली जो प्रॉब्लम मिला है आपको मैं दिखाता हूँ। तो जो प्रॉब्लम है वो वहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटर का कैमशाफ्ट का बता रहा है उधर, लेकिन उसका प्रॉब्लम नहीं है। तो मैं क्या करूँगा, इसका जो यहाँ पे ECM आता है, तो मेरे पास दूसरा ECM है, इसके अंदर डालूँगा और चेक करेंगे कि ये प्रॉब्लम क्लियर हो रहा है क्या। हालांकि क्लियर हुआ है, मैंने उसको चेक किया है कि वो फॉल्टी ECM है। ECM के अंदर सर्किट में प्रॉब्लम है, अंदर ये सर्किट जला है इसके अंदर मदरबोर्ड का। तो मैं दूसरा ECM डालता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि ये फॉल्ट अपना क्लियर हो रहा है क्या। 340। तो अभी इसका मैं ये अपने पास सेकेंड ECM लाया हुआ है और ये गाड़ी का ओरिजिनल ECM है। तो इसको अपन खोलते हैं और दूसरा लगाएंगे। तो ये मैंने निकाल दिया गाड़ी का और अपन अभी इसको दूसरा लगाएंगे, ठीक है। तो फाइनली फिटिंग कर दिया मैंने। अरे गाड़ी का है प्रॉब्लम, यहाँ का इसका बता रहा था इंजन का, लेकिन वो सर्किट में उसका प्रॉब्लम है मदरबोर्ड में, तो इसलिए वो शॉर्ट कर रहा है ECM। तो अभी दूसरा ECM डालने के बाद वापस सिक्योरिटी लाइट ब्लिंक कर रही है, क्योंकि वो दूसरा डालेंगे तो ब्लिंक करेगी। तो इसको एक बार मैं कोडिंग करूँगा वापस, और उसके बाद अपन देखेंगे कि इसके अंदर जो प्रॉब्लम आ रहा था वो अपना जा रहा है क्या। ओल्ड इमोबिलाइजर रजिस्ट्रेशन, कोड डाल दिया, रिप्लेस ECM, यस, ईयर 2009, ओके, 5 डाल दिया, सक्सेस, रजिस्ट्रेशन सक्सेस। और एक बार मैं फॉल्ट कोड को क्लियर करके भी आपको दिखाता हूँ। पहले मैं इग्निशन स्विच को ऑफ करके ऑन करूँगा। ऑफ किया, ऑन किया, सिक्योरिटी लाइट रुक गई। फॉल्ट कोड चेक करेंगे, इसमें जो वो फॉल्ट कोड आ रहा था वो चला गया क्या। तो यहाँ पे चेक करेंगे तो यहाँ पे नो फॉल्ट कोड है, तुरंत इसका फॉल्ट कोड चला गया। तो गाड़ी को एक बार मैं स्टार्ट करके भी दिखाता हूँ कि ये चेक लाइट अपनी जा रही है क्या।
गाड़ी अपनी स्टार्ट होगी, फॉल्ट कोड चला गया, वापस एक बार फॉल्ट कोड करूँगा, यहाँ पे नो ट्रबल कोड। तो ये इसके अंदर जो मदरबोर्ड ईसीएम के अंदर ही प्रॉब्लम था सर्किट में, इसके वजह से वो गाड़ी है ना रनिंग में झटका मारती थी, बाद में बंद हो जाती थी। जैसे अभी कोडिंग करेंगे तो गाड़ी चालू हो जाएगी, लेकिन वो कोड P0340 का कोड छोड़ देती थी और थोड़े टाइम के बाद वापस बंद पड़ेगी, प्रोग्राम करो बंद पड़ेगी। लेकिन अभी गाड़ी स्टार्ट है और ये अपना फॉल्टी ईसीएम की वजह से प्रॉब्लम आया था, प्रॉब्लम अपना रिजॉल्व हो गया। तो उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला रहेगा। वीडियो अच्छा लगा रहेगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दो। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।